अस्सलाम वालेकुम। नींद की हालत में खर्राटों का इलाज। दोस्तों ये खर्राटे क्यों आते हैं? 2 रीज़न्स होते हैं, या साइनसाइटिस की वजह से या टॉन्सिलाइटिस की वजह से हमारे गले के या साइनस के जो मसल्स होते हैं वो सिकुड़ जाते हैं, तंग हो जाते हैं, जिसकी वजह से नींद की हालत में आवाज़ों का आना खर्राटों की सूरत में। इससे तमाम फैमिली के अफराद तंग होते हैं उस शख्स से जिसके नींद की हालत में बहुत ज़्यादा खर्राटे आते हैं। 2 एक्सरसाइज़ बताऊँगा। एक एक्सरसाइज़ ये है कि आपने अपनी ज़बान को ऊपर वाले होंठ के अंदर प्रेस करके रखना है, और दूसरी एक्सरसाइज़ ये है कि अपनी ज़बान के ज़रिए तालू को जो है प्रेस करना है। ये दिन में 3 से 4 बार आप करते रहें मुस्तकिल, आपको कुछ ही अरसे बाद वाज़े तौर पे आपको पेशेंट में फ़र्क नज़र आएगा। शुक्रिया।